जापान में पुणी थे भूमिकंप एक शक्तिशाली झटका अनुभूत होइछि। आज टाटसुगो रे एही भूमिकंप होइतिला। भूकंपर तीव्रता रिक्टर स्केल 4.5 भूमिकंपर तीव्रता रिक्टर स्केल 5.4 रेकर्ड करा जाइछि। उभय लोक माने भୟରେ ଲୋକମାନେ ଘରୁ ବାହାରି ଆସିଥିବାର ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ଭୂମିକମ୍ପର କେନ୍ଦ୍ରସ୍ଥଳ ଭୂମିର 10 କିଲୋମିଟର ଗଭୀରରେ ଥିଲା। ନିକଟରେ ଆମାମି କାଗୋସିମାରେ 5.5 ତୀବ୍ରତାର ଏକ ଭୂମିକମ୍ପ ଅନୁଭୂତ ହୋଇଥିଲା। ଏସୀୟ ଦେଶ ଜାପାନ ପ୍ରଶାନ୍ତ ମହାସାଗରରେ ଅବସ୍ଥିତ ଏହା ଭୂମିକମ୍ପ ଦ୍ୱାରା ସର୍ବାଧିକ ପ୍ରଭାବିତ ସ୍ଥାନ ତାଲିକାରେ ଆସେ। ଏହା ପ୍ରଶାନ୍ତ ମହାସାଗରୀୟ ଅଗ୍ନି ବଳୟରେ ଅବସ୍ଥିତ। ଏହା ସେହି ସ୍ଥାନ ଯେଉଁଠାରେ 3ଟି टेक्टोनिक प्लेट प्रशांत महासागरीय फिलिपाइन्स एवं यूरेशियन प्लेट मिसी थांती। ए कारणरू प्रतिदिन जापान में विभिन्न स्थान में भूमिकंप अनुभूत हुए। प्रति वर्ष जापान टोकारा अंचल 100 रु अधिक भूमिकंप हुए। टोकारा रे मोट 12टी द्वीप अच्छी जोठारे मोट 700 लोक बास करती। एक रिपोर्ट अनुसार जापान टोकारा द्वीपपुंज में गत किछि दिन मध्य बारंबार भूमिकंपर सम्मुखीन होइछि। आपण जानिले आश्चर्य हेबे 23 जून 2025 रे गोटे दिन में 83टी भूमिकंप रेकर्ड करा जायतिला। एहा परे परिस्थिति मध्य कम चिंताजनक होई नाही। 26 जून में 15टी, 27 जून में 16टी, 28 जून में 34टी और 29 जून में 98टी भूमिकंप अनुभूत होइतिला। ब्यूरो रिपोर्ट दिनलिपि लाइव। दिनलिपि लाइव को एबे ही लाइक शेयर सब्सक्राइब करंतु।